हेलो फ्रेंड एंड वेलकम टू सैलेश एंड अखिलेश चैनल. माई सेल्फ अखिलेश मिश्रा. टुडे वी वुड लाइक टू थैंक ऑल आवर सब्सक्राइबर्स आवर टीचर्स आवर स्टूडेंट्स. बिकॉज ऑफ योर लव एंड सपोर्ट वी कंटिन्यूसली मेकिंग मोर एंड मोर वीडियोज ड्यूरिंग दिस लॉकडाउन पीरियड टू मेक मैथ्स एंड इंग्लिश ग्रामर ईजियर फॉर यू एंड वी कीप uploading many more videos ahead. And one more thing for you, please tell your friends, your neighbors, your relative to subscribe our channel and like it, so it will help many more students during this lockdown period. And do not forget to press the bell icon button. It will remind you our latest update. So this is just a general information. Now I am going to tell you what kind of type today I am teaching you. In my first two videos, I have started and completed transformation of sentences part 1. And today I am going to teach you transformation of sentences part 2. And in that, I will take the first topic, that is affirmative to exclamatory sentence. Let's do it in Akhilesh sir's style. So friends, let's do it. Transformation of sentences part 2. In that, I will going to teach you first topic, that is affirmative to exclamatory sentence. I have given two formulas in that topic. First formula is technical and second formula is Achilles style. So whatever you will understand, you will follow that formula. What is the first formula? Technical language. What I have written here? The flower is beautiful. Here, beautiful adjective. Why? Because beautiful shows the quality of flower. Here, flower is a noun. If adjective is used after noun, then we will use how? In exclamatory sentence. In second sentence, it is a very beautiful flower. Here, beautiful shows the quality of flower. So beautiful is adjective and flower is a noun. Here, adjective is used before noun. When adjective is used before noun, then we will use what in exclamatory sentence. First question answer is here. What I told you, when adjective is used after noun, then we will use how. Then the answer is how beautiful the flower is. The second question answer is here. What I told you, when adjective is used before noun, then we will use what in exclamatory sentence. Then what is the answer? What a beautiful flower it is. I know that you will not understand this formula number 1. So, go for the formula number 2 in a Klesser style. Look at this. Very easy. That is the Achilles trick. In this topic, some trick is also used. So, this is a tricky topic. I hope that you will like. What in my language, in Achilles language? तो क्या करेंगे? Achilles sir के अंदाज में अगर exclamatory करना है, तो थोड़ा different तरीके से करते हैं. Let's make it tricky. अब अगर मुझे exclamatory sentence करना हो, तो मैं टारगेट एरिया करूंगा सेंटेंस में, अफर्मेटिव सेंटेंस में टारगेट एरिया करूंगा वेरी और अवेरी. अगर सेंटेंस में वेरी आएगा तो मैं उसे रिप्लेस करूंगा हाउ से, और अगर सेंटेंस में अवेरी आएगा तो मैं उसे रिप्लेस करूंगा व्हाट अ से, व्हाट अ से. ठीक, अब करेंगे कैसे? बहुत ही इजी है. जैसे मैंने पहला क्वेश्चन यहां पर लिखा, सी इज वेरी रिच एंड हार्ड वर्किंग. यहां पर टारगेट एरिया मेरा क्या है? वेरी. इसको रिप्लेस किससे करेंगे? हाउ से. एंड आफ्टर दैट
यू विल यूज अखिलेश्वर राइट एंड लेफ्ट रूल. यूज अखिलेश्वर राइट एंड लेफ्ट रूल कैसे करना है? पहले हाउ लिया, उसके बाद जो वेरी के बाद राइट हैंड साइड का सेंटेंस है टिल फुल स्टॉप तक उसे लिखो. देखो मैंने लिखा है रिच एंड हार्ड वर्किंग लिखा, उसके बाद लेफ्ट हैंड साइड का लिखो सी इज, लास्ट में आ जाएगा साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन. वेरी इजी, वेरी ट्रिकी, बहुत ही अमूल बटर टॉपिक है ये. एक बार फिर से करते हैं, बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है. मैंने क्या बोला कि अफर्मेटिव से जब हम एक्सक्लेमेटरी में करते हैं तो ये एक टेक्निकल लैंग्वेज नहीं है, एक ट्रिक है कि इसको हम इजी कर सकते हैं. तो इसे टेक्निकल नहीं मानना, ये अखिलेश्वर की एक ट्रिक है कि आप अफर्मेटिव से एक्सक्लेमेटरी कैसे करेंगे. तो मैंने आपको बोला था टारगेट एरिया रखो वेरी, अगर सेंटेंस में वेरी आएगा तो उसको रिप्लेस करो हाउ से, और अगर सेंटेंस में अवेरी आएगा तो उसे रिप्लेस करो व्हाट अ से. ठीक है, अब जैसे मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में किया सी इज वेरी रिच एंड हार्ड वर्किंग, सेंटेंस को ऐसे करो और जैसे अखिलेश्वर ने किया वैसा करो. वेरी को रिप्लेस करो हाउ से और यहां पर अप्लाई करो अखिलेश्वर राइट एंड लेफ्ट रूल. कैसे किया मैंने, आ गया पहले बिगनिंग में वेरी, वेरी की जगह मैंने क्या लिखा वहां पर हाउ. हाउ के बाद पहले मैंने राइट हैंड साइड का सेंटेंस लिखा, वेरी के बाद जो राइट हैंड साइड का सेंटेंस है टिल फुल स्टॉप तक पूरा लिखो. देखो यहां लिखा है हाउ रिच एंड हार्ड वर्किंग, उसके बाद लेफ्ट हैंड साइड का सी इज, लास्ट में क्या आ जाएगा साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन. बहुत इजिली आप आंसर गेट कर लिए. अब आते हैं सेकेंड पे, ही वॉज अ वेरी फेमस क्रिकेटर. टारगेट एरिया क्या, अ वेरी, रिप्लेस किससे करेंगे वॉट ए से. फिर से वही फॉर्मूला अखिलेश्वर राइट एंड लेफ्ट रूल, आ गया वॉट ए, उसके बाद वेरी के बाद देखो फेमस क्रिकेटर वो लिखा मैंने फेमस क्रिकेटर, उसके बाद लेफ्ट हैंड साइड ही वॉज साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन, यू गेट द आंसर. और कभी कभी ऐसा होता है कि अफर्मेटिव वाले सेंटेंस में वेरी नहीं होता, जैसे यहां देखो थर्ड सेंटेंस में यहां पे यू आर अ लकी एक्टर, यहां पर अ है, दैट मीन्स कि हमें कंसीडर करना है कि यहां पर अवेरी होगा. अवेरी होगा तो मैं किससे रिप्लेस करूंगा व्हाट इज से, वही फॉर्मूला अखिलेश्वर राइट एंड लेफ्ट रूल. आंसर क्या हुआ, व्हाट अ लकी एक्टर यू आर, आ गया साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन, योर आंसर इज कंप्लीटेड. लास्ट में फोर्थ क्वेश्चन, यहां पे देखो द फ्लावर इज ब्यूटीफुल. अब यहां पे ना ए है ना वेरी है ना अवेरी है, अगर हेल्पिंग वर्ब के बाद ना ए है ना वेरी है तो कंसीडर करना कि वो वेरी है. तो हेल्पिंग वर्ब के बाद मैंने कंसीडर किया वेरी, उसको मैंने रिप्लेस किया किससे हाउ से. हाउ के बाद मैंने यहां पर वही वाला फॉर्मूला लगाया अखिलेश्वर राइट एंड लेफ्ट रूल वाला, तो आ गया हाउ ब्यूटीफुल द फ्लावर इज, एरो जिस डायरेक्शन में जा रहा है सेंटेंस वैसे ही लिखना है. आते हैं नेक्स्ट अपने क्वेश्चन पर. सो फ्रेंड, ये जो फिफ्थ क्वेश्चन है ये समथिंग डिफरेंट है. कभी कभी क्या होता है कि सेंटेंस में वेरी की जगह कोई और वर्ड आता है. अब वेरी का मतलब क्या होता है, बहुत. अब इंग्लिश में वेरी तो नहीं है जिसको हम लोग बहुत के लिए कंसीडर करते हैं, कुछ भी वर्ड्स आ सकते हैं. अब जैसे यहां पर देखो टिबेट इज एक्सट्रीमली कोल्ड इन विंटर. अब यहां पर एक्सट्रीमली का मतलब होता है बहुत, लेकिन अ नहीं है, दैट मीन्स कि जो एक्सट्रीमली है वो वेरी का काम कर रहा है, इसलिए हम कंसीडर करेंगे एक्सट्रीमली को वेरी, इसको रिप्लेस करेंगे किससे हाउ से, और फिर वही अखिलेश्वर राइट एंड लेफ्ट रूल मेरे दोस्त. यहां पे आ जाएगा हाउ राइट हैंड साइड सेंटेंस कोल्ड इन विंटर, आफ्टर दैट लेफ्ट हैंड साइड सेंटेंस तिब्बत इज, लास्ट में आ जाएगा साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन. वेरी इजी. लुक एट दिस द सिक्स्थ क्वेश्चन, डिंडिगल इज अ इमेंसली वैल्यूएबल प्लेस. यहां पर देखो एकदम सेंटेंस खुद बोल रहा है कि अ इमेंसली का मतलब है अ वेरी, अ वेरी. तो अगर अ वेरी आएगा सेंटेंस में तो अगले सर ने क्या बोला था, उसको रिप्लेस करो वहां पे क्या जाएगा व्हाट अ, और फिर वही राइट एंड लेफ्ट रूल. तो आ जाएगा व्हाट अ वैल्यूएबल प्लेस डिंडिगल इज साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन. वेरी इजी, वेरी क्रिस्पी टाइप. अब मैं आपको एक्सक्लेमेटरी में एक टाइप बता रहा हूं जो रेयरली आता है लेकिन हो सकता है कि आ जाए. तो अगर कभी कभी सेंटेंस में एक्सक्लेमेटरी वाले सेंटेंस में आई विश करके कोई सेंटेंस आया तो हम आई विश को रिप्लेस करेंगे ओ दैट से. जैसे यहां पर मैंने फर्स्ट क्वेश्चन लिखा है आई विश आई कुड फ्लाई इन द स्काई, तो आपको आई विश को निकालना है, वहां पर यूज करना है ओ दैट और आंसर लिख देना है और लास्ट में लगाना है साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन. तो व्हाट इज योर आंसर, ओ दैट
आई कुड फ्लाई इन द स्काई, लास्ट में आ जाएगा साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन. यहां पे देखो सेकंड क्वेश्चन भी मैंने प्रैक्टिस के लिए आपके रखा है. क्या है सेकंड क्वेश्चन? आई विश आई कुड मीट अ फेरी. यहां पर फिर से वही वेरी इजी, आई विश को रिप्लेस करो किससे? ओ दैट से, और आंसर आ गया ओ दैट आई कुड मीट अ फेरी, लास्ट में साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन. वेरी इजी, वेरी क्रिस्पी टाइप. आई होप दैट यू विल लाइक एंड एंजॉय दिस टॉपिक एंड प्लीज डू प्रैक्टिस एट होम एंड आई विल मीट यू इन माई नेक्स्ट वीडियोज, दैट इज फ्रॉम अफर्मेटिव टू इंट्रोगेटिव सेंटेंस. थैंक यू, कीप वॉचिंग, कीप लाइकिंग एंड कीप सब्सक्राइबिंग आवर वीडियोज. थैंक यू सो मच.